अब पंजाब के 19 जिलों में कहर बनकर आई बाढ़, 41 लोगों की मौत। जी हां, पंजाब में हाल में आई बाढ़ में 41 लोगों की मौत हुई है और 1600 लोग 170 राहत शिविर में रह रहे हैं। अधिकारियों ने यह जानकारी देते हुए बताया कि तरनतारन, फिरोजपुर, फतेहगढ़ साहिब, फरीदकोट, होशियारपुर, रूपनगर, कपूरथला, पटियाला, मोगा, लुधियाना, SAS नगर, जालंधर, SBS नगर, गुरदासपुर, बठिंडा, पठानकोट समेत 19 जिले बाढ़ से प्रभावित हैं। अधिकारी ने बताया कि सरकार और बचाव एजेंसियों ने जलमग्न क्षेत्रों से 27,280 लोगों को निकालकर सुरक्षित स्थान पर पहुंचाया है। ऐसे तमाम अपडेट्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।